मेरे हाथ में ये अमरूद, अगर आपके बच्चों की खांसी नहीं ठीक हो रही, दवाइयाँ दे देगा, आप थक चुके हैं, तो आप बच्चों को ये अमरूद को भूनकर खिला सकते हैं, जिससे उनकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अमरूद ज़्यादा पके हुए ना हो, अमरूद कच्चे कच्चे होने चाहिए। ये अमरूद मैंने भून लिए हैं। जब ये अमरूद ठंडे हो जाएं तो आप इसे काट कर अच्छे से प्लेट में इस पर काली नमक और काली मिर्च लगाकर बच्चों को खिला सकते हैं। अमरूद में विटामिन सी होता है, जो खांसी और जुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। थैंक यू।